यो व्हाट्सअप, क्या हाल चाल। ठीक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक। 13 साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। तो देखो आज जा रहे हैं हम दोस्तों टट्टी पे, ये मेरा मतलब ठटिल पर जाके बहुत ही तबाही मचाएंगे। देखना आपने क्या ही तबाही मचाएंगे। तो हमें तो पहले तलाश है गन वन की, बंदे तो दो इसके बाद आई है। हमें पहले तलाश है गन की, हमें ताकि जल्दी से जल्दी गन मिले। चलो मुझे मिल जाती है M16 या M16, क्या ही बोलते इसे गन को। मेरे से आंसर भी मिल जाती है। देखो मुझे दिखती है 2 बंदे जो हमें मार नहीं पाते। मैं सेट वाला था तो बंदा देखो शायद की तरह काम कर रहा है। मैंने फिर भी हेड मारा उसे, मगर वो बंदा मरा नहीं है। देखो एक बंदे ने मेरे टीममेट पर रश कर दिया था, तो तभी तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा। बहुत ही तरीके से बुरी तरीके से उसका टकला फोड़ा हमने। बहुत ही गंदी तरीके अकेले देख के रश कर रहा था। तो देखो हम यार ऊपर चली बेल रहे थे तो मेरा बंदा बहुत ही तरीके से, क्या ही बोलना। देखो मैं इस तरह किल लेता हूँ, दे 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 दनादन दे दनादन, मेरा टीममेट किल ले लेता है। क्या ही बोलना, मेरा टीममेट किल ले लेता है मारे बाद में। तो वैसे मारता हूँ, ये किल उसके खाते में, अपने खाते में तो एक ही किल है बस। तो मैं देखता हूँ मेरा फ्रेंड इधर कहाँ गोला मार रहा है, तो देखो तभी बंदा दिखता है। अभी बंदा दिखता है तो मेरा फ्रेंड बोलता है तू मुझे कवर कर दे, मैं जाके रश करता हूँ। मैं बोलता हूँ ठीक है जा तू बिंदा दड़क। तो ये जाता है या फिर मरता है या बसता है देखते भी। इसने तो बोला मैं जा रहा हूँ रश करने, ये तो घर में जाए भी है ना। तो देखो मेरा टीममेट चल गया, फिर भी मैंने उसे बहुत डैमेज दिया। मेरा टीममेट जाके मस्त किल ले लेता है 20 इंच। देखो मेरे फ्रेंड ने उसे दफना दिया है, क्या ही बताए। डैमेज तो हमने बहुत दिए थे उसे, मगर क्या करें। तभी इधर से फुटप्रिंट्स की आवाज़ आती है। देखो मेरा फ्रेंड बोलता है माउंटेन लोकेशन, तो मैं बोलता हूँ बंदा है उधर। तो वो जाके बोट को मार देता है, पीछे से भी एक फायर देता है बोट, मेरे पर हमला। ये भी किल उसके खाते में, क्या ही बोलना आपको। उसने क्या ही किल चुकाया यार मेरा फ्रेंड ये गेम प्ले में। देखो तभी से मैं बग्गी आती है स्पीड से। ये बंदा देखना, भाई ये भी सोच रहा हूँ कि मैं एक को गाड़ी से उड़ा देता हूँ, दूसरे को गन से मारूंगा, मगर इसके साथ ये क्या हो गया, गंदा स्कैम। भाई मैं यहाँ से स्टल के उठा लेता हूँ, स्टल के से मचाना है तबाही। ओ भाई तबाही तो देख लियो, बस अपने तबाही मचाएंगे तबाही। तो मेरा फ्रेंड के पेट में बहुत कचरा होता है तो नहीं हग देता ये, क्या ही बताए, पूरी गान नहीं हग देता ये। मैं जल्दी से ऊपर जाके देखता हूँ कि बंदा है। तो देखो है एक बोट, ये भी मेरे फ्रेंड की किल। मैं क्या करने आया यहाँ पर, बस इधर उधर टहलने, क्या ही बोलना तुम्हें। तो मैं इधर से गाड़ी उठाने की सोचता हूँ, तो ठीक है मैं बोलता हूँ गाड़ी उठा लेते कि तभी मेरा बंदा माइक खोल के बोलता है इधर आ। मैं बोलता हूँ ठीक है आ रहा। देखो तभी पीछे से गाड़ी दिख गई मैं आपको मिली। देखो ये किल मेरे फ्रेंड के हाथ में।
ये भी किल मेरा फ्रेंड ले लेता है। मैंने बोल ही दिया था आपको पहले, मुझे मालूम था कि डैमेज मैं दूंगा, किल वो लेगा। मैं से फटाफट बोलता हूँ चल जोन में, सेट जोन में आएगी मेरे पास हेल्किडन संतोष सावर नहीं है। हम जल्दी जल्दी जोन की ओर बढ़ रहे होते हैं और हम सेंटर रोड की इस साइड जगह पे आते होते। देखो 2 बंदे क्या ही फर्स्ट क्लास रश करने की सोच रहे थे। मैं जल्दी से रिवाइंड मारता हूँ, ये दे दना था इस तरीके से मारता हूँ और फिर भी या मर गया क्लिक मर गया। बहुत ही ये तरीके से मारा है तुम्हारे भाइयों से। अब मेरे टीममेट ने उसके फेड का किल ले लिया। क्या ही बोलना आपको, ये किल भी मेरे पास था यार। हम देखते इधर मुझे गाड़ी की साउंड आती है मगर वो गाड़ी चल जाती है, तो मैं तभी गाड़ी लेके निकल रहे होते हैं हम सेंटर रोड की ओर से। तभी मेरा फ्रेंड बोलता है माउंट लोकेशन। मैं बोलता बंदा है, तो बोलता है बंदा है, तो जाके रश करेंगे दोस्तों। मगर यार ये तो बोट है लॉल, क्या ही बताना आपको, बहुत ही बुरी तरह काटा है। बोलते बंदे बोले, फिर बोलते हैं लॉल। स्कैम हो चुका है कि बोट निकल चुका है। तो देखो इधर ड्रॉप गिर चुका था, हम ड्रॉप लौटेंगे। ड्रॉप में से सरकारी माल जिसे बोलते, आज में आते अच्छे वेपन M249। तबाही मचाएंगे M249 से, देख लेना आपने। हम M249 लेके जाए होते हैं, तभी मेरा टीममेट बोलता है एमो उठा लो। तो मैंने ठीक है, मेरा टीममेट जैसे गलती निकालता हूँ, जाते हैं बंदे को ढूंढने, देखेंगे बंदे की ये रश करेंगे। तो देखो तो हम इस वाले घर में काम कर रहे थे यार, हमने कैम्प कर रहे थे, बंदे कैम्प कर रहे थे मगर वो बंदे चल जाते हमारे आने से पहले। देखो मुझे इस साइड ये जगह में दिखती है, देखो भाई सही गिली हुआ। मैं चल लाने जाएंगे भाई, ये बंदे भाग चुके हैं यहाँ से। देखो हम फटाफट गाड़ी उठा के घर जाते, जिन्हें हमारे पर M24 से हमला। देखो उसे भी जाके देखेंगे। पहले तो मैं कंफ्यूज हो जाता था क्योंकि बंदा इधर के साइड से मारा है। मेरा फ्रेंड बोलता है इधर ही है, इधर ही। मैं से बोलता हूँ कि बेटा इधर नहीं, बंदा इधर है, चल तो मेरे साथ। देखो बंदा बहुत ही तरह काम कर रहा होता है, मेरे टीममेट को गंदा कटा है भाई, बहुत ही गंदा कटा है। तो देखो हमारे अलावा बाकी था एक लास्ट बंदा जो RPG, मतलब RPG ना हो उसके पास में, बस यही सोच रहा था मैं। तो भाई तभी देखो भाई मौसी बहुत बुरी तरह चका था, उसके पास RPG होती। ये मार बड़ा ये बहुत बुरी तरह बचाओ यार। मैं बोलना है कि RPG से की तरह मैंने सिर्फ बुरी तरह कि वो भी सोच रहा हूँ कि बंदा क्या ही कर रहा है, इधर निकल रहा है, पिगन फायर कर रहा है। देखो तभी मेरे टीममेट को ला लेते घुटनों की। तो देखो मेरा टीममेट मुझे बोलता है, क्या ही बोलता है, कोई तरीका है भीख मांगने का? देखो मेरा टीममेट रिवाइव मांग रहा था, बहुत ही बुरी तरह रिवाइव मांग रहा था। उसे क्या ही बोलना, फिर बोलता है मुझे चिकन डिनर चाहिए। तो मैं बोलता हूँ ठीक है, हिल बैटल कर लेते हम, संतूर साबुन जो होगा तो वो लगा लेते, फिर जाते जो सेफ जोन में। तो तभी बंदे ने बता दिया यार उसके ऊपर डैमेज दे दिया। तो देखो बंदे को क्या ही बुरी तरह से मारे हैं ये। तो दोस्तों ये है जोन की किल, अपने किल नहीं है कि अपन को किल ही नहीं मिले। तो आज के लिए इतना ही, मिलती है अगली वीडियो के लिए, टाटा बाय बाय।